फ्रेंड्स, मौसम बदलने के साथ में जो रोग सबसे ज़्यादा हमें परेशान करता है और जो हर मौसम में हो जाता है, ऐसा एक रोग है खांसी। अब चाहे वह सूखी खांसी हो, चाहे बलगम वाली खांसी हो, किसी भी मौसम में यह आमतौर पर हो जाया करती है। छोटे बच्चों से लेकर और बड़ी उम्र के बुजुर्गों तक यह रोग समान रूप से पाया जाता है। खांसी के बहुत सारे कारण हो सकते हैं। ठंडा गर्म का फ़र्क लगना, कुछ एलर्जीज़ होना, कफ का बहुत ज़्यादा बन जाना, ऐसे ही अन्य कारण होते हैं जिनके कारण खांसी पैदा हो जाती है। आयुर्वेद में खांसी का एक बहुत विस्तृत वर्णन मिलता है। साथ ही साथ वर्णन मिलता है ऐसी बहुत सारी दवाइयों का जो खांसी के रोग को ठीक करने के लिए काम आती हैं। आज के इस वीडियो में हम आपको एक आयुर्वेद की क्लासिकल मेडिसिन के बारे में बता रहे हैं जो विशेष रूप से खांसी के लिए बनाई जाती है। बहुत ही प्रभावी रूप से यह फ़ायदा करती है और इसका स्वाद भी काफ़ी अच्छा होता है। छोटे बड़े बच्चे सभी लोग इसको बहुत आराम से खा लेते हैं। इस मेडिसिन को हम तालीश आदि चूर्ण के नाम से जानते हैं। चूर्ण फॉर्म में यह मेडिसिन होती है। तो चलिए हम अपने वीडियो के मेन कंटेंट को शुरू करते हैं और सबसे पहले आपको हम इंट्रोड्यूस कराते हैं इस तालीश आदि चूर्ण के साथ में। तो फ्रेंड्स, मेरे हाथ में यह एक डिब्बी है झंडू कंपनी का तालीश आदि चूर्ण। इसको मैं पास से आपको दिखा देता हूँ ताकि आप इसकी स्पेलिंग ठीक से समझ पाएँ। और आयुर्वेदिक दवाइयाँ बनाने वाली बहुत सारी कंपनियाँ इस मेडिसिन का जो है निर्माण करती हैं, चाहे वो हो बैद्यनाथ हो, चाहे आपकी डाबर हो, चाहे धूत पापेश्वर की कंपनी हो, पतंजलि वाले हों। बहुत सारी कंपनियाँ इसको इसी ही नाम से मार्केट में उपलब्ध कराती हैं। चूँकि यह एक आयुर्वेदिक फार्मूला है जो ग्रंथों में उल्लेखित किया गया है, इसलिए इसका नाम हमेशा यही मिलेगा, बस कंपनी का फ़र्क हो जाएगा तालीश आदि चूर्ण के नाम से। फिलहाल बात करूँ इस पैकिंग की, तो यह 100 ग्राम की एक पैकिंग है। आपकी जानकारी के लिए मैं बता दूं कि इस मेडिसिन को तैयार करने के लिए कुल मिलाकर 8 तरह की जड़ी बूटियों का यूज़ किया जाता है, जिनमें सबसे प्रधान जो जड़ी बूटी होती है वह रहती है तालीश पत्र। यह एक विशेष प्रकार की हर्ब होती है जो खांसी के रोग में प्रयोग की जाती है। तो एक भाग इसमें तालीश पत्र होता है। उसके अलावा 2 हिस्से इसके अंदर मिलाए जाते हैं काली मिर्च के। 3 हिस्से इसके अंदर होती है सौंठ अर्थात सूखा हुआ अदरक। उसके बाद में 4 हिस्से इसके अंदर होते हैं छोटी पिपली के, वो मिलाया जाता है। उसके बाद में इसके अंदर होते हैं 2 हिस्से वंशलोचन के और आधा हिस्सा होता है छोटी इलायची का और आधा हिस्सा होता है दालचीनी का। इन सबको एक साथ मिला करके बारीक पाउडर तैयार कर लिया जाता है। इमाम दस्ते में कूट कर या मिक्सर में चला करके इनका बारीक पाउडर तैयार हो जाता है। उसको हम कपड़े से छान लेते हैं, तो इसको हम कपड़छन चूर्ण बोलते हैं, जो हमारा तैयार हो जाता है। इस सब के बाद में इसके अंदर 32 हिस्से मिलाया जाता है मिश्री का पाउडर अथवा खांड का पाउडर अथवा चीनी इसके अंदर मिलाई जाती है, जिसके कारण इसका टेस्ट जो है बहुत मीठा हो जाता है। अब मैं फ़िलहाल आपको यह डिब्बी खोलकर दिखाता हूँ कि यह पाउडर दिखता कैसा है और इस पाउडर का टेस्ट कैसा है, इसके बारे में आपको जानकारी देता हूँ। उसके बाद हम बात करेंगे कि खांसी के रोग में इसको किस तरह से प्रयोग किया जाना चाहिए। तो फ्रेंड्स, इस डिब्बी को जब खोलते हैं तो फिलहाल ये डिब्बी सील पैक है। 100 ग्राम की पैकिंग में यह है और काफ़ी बारीक पिसा हुआ ये पाउडर रहता है। कुल मिलाकर इसके रंग की अगर बात करें तो इसका रंग हल्का पीला मटमैला सा होता है। चूँकि इसके अंदर मिश्री मिलाई गई है और काफ़ी बारीक पिसा हुआ ये दिखता है। मैं आपको पास से दिखाता हूँ, कैमरे की रोशनी में यह आपको शायद सफ़ेद रंग का दिखाई देगा, लेकिन इसका रंग जो है वो थोड़ा सा मटमैला है। और बात करें यदि इसके टेस्ट की, तो इसका टेस्ट भी काफ़ी अच्छा होता है। और तो फ्रेंड्स, यह कुछ बात रही इस पाउडर के टेक्सचर के बारे में और इसके कलर के बारे में। अब हम बात करते हैं कि यह तालीश आदि चूर्ण आखिर हम खांसी के रोग में कैसे यूज़ कर सकते हैं। तो देखिए, यदि बात करें आयुर्वेदिक सिद्धांतों की, तो आयुर्वेद में खांसी के 5 प्रकार बताए गए हैं। वातज, कफज, पित्तज, क्षतज और क्षयज। अर्थात वात, पित्त और कफ तीनों ही दोषों के कारण अलग अलग प्रकार की खांसी होती है। जैसे कि सूखी खांसी वात के कारण होती है। ऐसी खांसी जिसमें जलन होती है और हरे पीले रंग का बलगम निकलता है, वो पित्तज होती है। जिसमें सफ़ेद रंग का बलगम निकलता है, थोड़ा सा खांसने से ही ज़्यादा मात्रा में बलगम निकलता है, वो कफज खांस होती है। उसके अलावा एक खांसी ट्यूबरकुलोसिस के कारण पैदा होनी मानी जाती है आयुर्वेद में। और उसके अलावा एक खांसी ऐसी होती है कि जो किसी तरह की सीने के ऊपर चोट वगैरह लग जाने के कारण हो जाती है। तो ये 5 प्रकार खांसी के माने गए हैं। इनमें से यह जो तालीश आदि चूर्ण है, यह विशेष रूप से फ़ायदा करता है आपको वातज और पित्तज खांस में। अर्थात जो खांसी वायु दोष बढ़ने के कारण हो रही है, उसमें आप इसको यूज़ करते हैं।
और जो खांसी पित्त की अधिकता के कारण हो रही है उसमें भी इसका यूज़ किया जा सकता है। चूँकि इसके अंदर मिश्री ज़्यादा मात्रा में मिलाई गई है, इसलिए यह कफज कास में प्रशस्त इतनी नहीं मानी जाती है जितना कि वातज और पित्तज में रहती है। देखिए, अब बात करते हैं सबसे पहले हम इस मेडिसिन की मात्रा के बारे में। इस मेडिसिन की जो मात्रा निर्धारित की गई है वो दिन में 2 या 3 बार हमें खाना होता है और एक बारी में हम 2 ग्राम से लेकर के 4 ग्राम तक की मात्रा में इस पाउडर का सेवन कर सकते हैं। बात आती है छोटे बच्चों की, तो छोटे बच्चों को भी यह मेडिसिन देना सुरक्षित है। यदि बच्चे 3-4 महीने से छोटे हैं तो एक बार ही अपने डॉक्टर से आप परामर्श कर लीजिए। बाकी अगर 6 महीने से ज़्यादा आयु का बच्चा है तो उसको यह 1 चुटकी की मात्रा में दिन में 2-3 बार दिया जा सकता है शहद के साथ घोल करके। और बच्चा 1-1.5 साल से बड़ा है तो हम उसको यह आधा से 1 ग्राम तक दे सकते हैं। बाकी 3-4 साल की आयु तक यही मात्रा रहती है। 5 साल से लेकर के 10-11 साल की आयु तक इसकी मात्रा हम 2 ग्राम रखते हैं अधिकतम बच्चों के केस में। और जो बच्चा 12 साल से बड़ा हो जाता है तो उसको हम यह पाउडर एक बारी में 1.5 ग्राम से लेकर 2-2.5-3 ग्राम तक दे सकते हैं। बाकी वयस्क के लिए 2 से लेकर 4 ग्राम की मात्रा मैंने अभी आपको बताई है। बात आती है कि इस पाउडर को सेवन किस तरह से करना है। देखिए, वैसे पाउडर बहुत मीठा है ये और इसका टेस्ट काफ़ी अच्छा रहता है, आराम से खाया जा सकता है। लेकिन जैसे मैंने बताया आपको कि इसके अंदर वंशलोचन मिला हुआ होता है और इसके अंदर दालचीनी और काली मिर्च भी होती है। ये तीनों चीज़ें ऐसी होती हैं कि जो हलक में हल्का सा लगती है, तो यदि सीधा इस पाउडर को मुंह के अंदर डाला जाए तो विशेषतः वंशलोचन के कारण यह हल्का सा एक धसक पैदा करता है अपने आप में। तो बेहतर यह रहता है कि हम इसको किसी चीज़ के साथ मिला कर के ले, जैसे कि यदि वातज कास में जब सूखी खांसी है, बहुत खांसने से भी बलगम नहीं निकलता है, बस गले में एक इरिटेशन लगातार बनी रहती है, तो ऐसी कंडीशन में हम इस तालीशादी चूर्ण को गुनगुने पानी के साथ घोल करके ले सकते हैं, अथवा हम इसको शहद के साथ ले सकते हैं, या हम इसको दूध की मलाई के साथ में मिला करके चाट सकते हैं। समान रूप से ये फ़ायदा करती है, काफ़ी अच्छा ये रिलीफ आपको देती है। बात अगर आती है पित्तज कास के बारे में कि जब पित्त की अधिकता के कारण खांसी हो रही है, उस कंडीशन में सबसे अच्छा माना जाता है कि इस मेडिसिन को क्या तो हम अदरक के रस के साथ में लें अथवा हम इस मेडिसिन को गुनगुने पानी के साथ में लें। 1 कप में लगभग 5 ml 10 ml पानी हमें लेना है, उसके अंदर 2 ग्राम पाउडर या डाल लेना है, उसको घोल लेना है, तो एक पेस्ट जैसा बन जाएगा, उसको हमें चाट लेना है। इसी तरह शहद के साथ में अथवा अदरक के रस के साथ में मिला करके हम इसको ले सकते हैं, जिससे कि इसके अंदर मिला हुआ वंशलोचन वो हमारे हलक में ना लगे, थ्रोट में हमारे जो है एक वो इरिटेशन पैदा ना करे। तो यह बात होती है इसको सेवन करने के बारे में। अब जब बात आती है खांसी के रोग की, तो खांसी के अलावा भी अन्य बीमारियों में इस तालीशादी चूर्ण को हम सेवन कर सकते हैं। जैसे कि कुछ एलर्जिक रिएक्शंस होती हैं, लंग्स के अंदर एलर्जी हो जाती है, नाक की एलर्जी हो जाती है, उस कंडीशन में भी इस तालीशादी चूर्ण को हम सेवन कर सकते हैं। उसके अलावा यह आपको फ़ायदा करता है यदि आपकी पाचक अग्नि कमज़ोर है, उस कंडीशन में भी इसको लिया जा सकता है। इससे हमारा जो है पाचन दुरुस्त होता है। और बुखार के रोग में भी इस पाउडर का सेवन किया जा सकता है, चूँकि इसके अंदर त्रिकटु चूर्ण के तीनों अवयव मिलाए गए हैं और साथ में दालचीनी भी है, तो यह बुखार के रोग में भी आपको फ़ायदा करता है। तो कुल मिलाकर के यह एक बहुत विशिष्ट आयुर्वेदिक औषधि होती है जिसको कि लगातार यूज़ किया जा सकता है, और सामान्य तौर पर इसको लगातार 7, 8, 10 दिन तक सेवन करने से खांसी के रोग में काफ़ी अच्छा आराम आ जाता है। बात करें कि यह मेडिसिन आपको मिलेगी कहाँ, तो मैं आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि आपके आसपास किसी भी आयुर्वेदिक मेडिकल स्टोर पर यह दवा बहुत आसानी से मिल जाती है। तालीशादी चूर्ण के नाम से, किसी भी कंपनी की वो हो आप ले लीजिए, बस ध्यान रखिए कि अच्छी कंपनी की आपको लेनी है। उसके अलावा ये पतंजलि के स्टोर पर भी आपको मिल जाती है, और अगर कहीं नहीं मिल रही है तो ऑनलाइन अमेज़न पर यह आपको बहुत आसानी के साथ में उपलब्ध होती है। अमेज़न का लिंक मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। बात करें इस मेडिसिन की कॉस्ट के बारे में, तो मेरे हाथ में जो ये डिब्बी है झंडू कंपनी की तालीशादी चूर्ण 100 ग्राम की पैकिंग में है। इसके ऊपर जो इसका प्राइस लिखा हुआ है 85 रुपीज़ लिखा गया है, और लगभग इसी ही रेंज में यह मार्केट में आपको मिल जाती है। पैकिंग छोटी या बड़ी के हिसाब से रेट ज़्यादा या कम इसका हो सकता है। तो फ्रेंड्स, वीडियो में दी गई जानकारी तालीशादी चूर्ण के बारे में आपको कैसी लगी, कमेंट करके आप हमें ज़रूर बताइएगा। और इस मेडिसिन के बारे में आपके कुछ सवाल हों तो आप नीचे कमेंट में हमें लिख सकते हैं, जल्दी ही हम आपको जवाब देने की कोशिश करेंगे। वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो पर आप एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, और आपसे रिक्वेस्ट रहेगी कि हमारा चैनल यह है प्रकाशित आयुर्वेद मेरठ, इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में लगा घंटी का बटन आप दबा लीजिए, जिससे कि हमारे आने वाली वीडियोज़ के नोटिफिकेशन आपके पास में लगातार पहुँचते रह सकें।
यदि आप इस वीडियो को फेसबुक के ऊपर देख रहे हैं तो हमारा फेसबुक पेज है आयुर्वेद अपडेट्स के नाम से। इस पेज को आप लाइक और फॉलो कर लीजिए, जिससे कि हमारा कोई भी फेसबुक अपडेट आपकी टाइमलाइन से मिस ना हो सके। फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही। बहुत जल्दी एक और नई वीडियो में किसी नई मेडिसिन की जानकारी के साथ में आपसे मुलाकात होगी। तब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों, नमस्कार।